हे फैमिली, राधे राधे। कैसे हो आप? स्वस्थ रहो, मस्त रहो और व्यस्त रहो। आज शर्मा जी के लंच में जा रही है भिंडी, जोर के बहुत महंगी, यानी 30 रुपये पाव, आधा किलो है 60 की, तो वो जा रही है। और खाने में मैं दे रही हूँ मेथी के पराठे। और मेथी को ना मैं कम से कम 6-7 बार ना धो लूँ तो मन नहीं मानता, तो मैं यहाँ वही वॉश कर रही हूँ। पानी बहुत लगता है फ्रेंड्स इसमें, क्योंकि जो मोटर का पानी है वो हमारा टाइम टू टाइम आता है, तो जो स्टोरेज किया हुआ वाटर है वही खर्च होता है। लेकिन मैं तसल्ली के लिए बहुत अच्छे से मतलब इसको धोती हूँ, तभी तसल्ली होती है। तो यहाँ पे मैं धोऊंगी और बस खाने के लिए शर्मा जी को दूंगी मेथी के पराठे, और बच्चों के लिए भी मेथी के पराठे। बच्चों की तो आजकल ऑनलाइन ही क्लास चल रही है, तो गर्मा गर्म मैं देती जाऊँगी और बनाती जाऊँगी। लेकिन पहले शर्मा जी को देती जाऊँगी, वो निकलेंगे। तो यहाँ पे मैं बस एक ही पराठा खा के जाते हैं, वो उनका रीत है। तो बस शर्मा जी यहाँ चले गए थे, मैं आ गई थी टोबू को लेके छत पे। छोड़ो छोड़ो, छोड़ो छोड़ो, देखो ये, रुको तो सही, हटो हटो यहाँ से, तो भी हट, हट तो सही। पकड़ो पकड़ो पकड़ो, पकड़ो पकड़ो पकड़ो, पकड़ेगा ये। पकड़ने नहीं देता ना फ्रेंड्स, अपनी अपनी। अच्छा मैं डालूँ, लेके आओ लेके आओ, जल्दी आओ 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 जल्दी आओ, पकड़ो पकड़ो, ओए, जल्दी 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 आओ, लेके आओ लेके आओ लेके आओ, आ जाओ आ जाओ जल्दी आओ जल्दी आओ, बॉल लेके आओ, बॉल लेके आओ। अच्छा बॉल नहीं लानी, अब जाना है नीचे, नीचे जाए, चलो फिर नीचे चलेंगे। खेल लिए है ना, खेली खेली कर लिया हमने, चले नीचे, चलो चलो नीचे जाएंगे। अब थक्की थक्की हो गई, टोबी की थक्की थक्की हो गई। आ गया ये नीचे, टोबी आ गया देख। और टोबू ने छत में इतना थका दिया था तो मुझे खांसी आ गई थी, और मैं होम रेमेडी बना रही हूँ जो शहद में है। शहद में मैं हल्दी डालती हूँ, और देखो एक शहद की बॉटल मैंने ख़त्म कर दी है। लेकिन शर्मा जी से शाम को मैंने दूसरी मंगा ली थी कल शाम, तो वो ले आए थे शहद। तो शहद में हल्दी में डालती हूँ, और इसमें थोड़ा सा डालूँगी अदरक का जूस, और वो मैं पीऊँगी तो बहुत आराम मिलता है। और दिन में मैं बना रही हूँ फ्रेंड्स मिक्स दाल, बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, तो मिक्स दाल के साथ में चावल बनाऊंगी। और आज मेरा भी मन कर रहा है बहुत दिनों बाद चावल खाने का, तो यहाँ पे मेरे दाल भी बन गई थी, चावल भी। और आज ना मुझे देसी स्टाइल से खाने का मन कर रहा था, यानी हाथ से, तो बड़ा मज़ा आता है ना कभी कभी कि हाँ कि इस तरीके से खाने में, तो बहुत टेस्टी बना था। और मिक्स दाल अच्छी भी लगती है। और बस थोड़ी सी देर बाद आ गए थे बच्चे, जैसे हमेशा की तरह ही है, रूटीन है। और आजकल फ्रेंड्स ठंड बहुत ज़्यादा है, और टोबू को देखो बस ये तो भौंकता ही रहता है। और एक नई गुड न्यूज़ सुनाती हूँ फ्रेंड्स, बजीज ने दिया है एक नया एग। अब देखो इसे ये तोड़ेगी या जो भी करेगी, लेकिन ये दिया है। और ये थोड़ा सा मुझे हार्ड भी लग रहा है पहले वाले से, देखते हैं क्या है। और ना बेचारी देखो ऐसे बैठी रह रही है, माँ तो माँ ही होती है ना। और शर्मा जी के आने से पहले ना मैंने इस बदमाश को नहला दिया था, क्योंकि शर्मा जी को ना बहुत दया आ जाती है इस पर, नहीं नहीं ठंडा हो रहा है, आज रहने दो आज रहने दो। मैंने इसे नहला दिया था। अब देखो कैसे बैठ रखा है ये, कम से कम 15 मिनट तक ये मेरे पास ऐसे ही रहेगा, क्योंकि ठंड लग रही है। और उसके बाद देखना ये मेरे पे कितना गुस्सा निकालता है, मेरे से बात भी नहीं करता कि तुम्हारे कारण मेरे को नहाना पड़ा है। अभी देखना कितना मासूम लग रहा है ना, अभी थोड़ी देर बाद देखना फ्रेंड्स।
देखो भाग गया अंदर वाले रूम में। अब वहाँ से देखेगा हाँ कि मुझे देख रहे नहीं देख रहे, मतलब फुल इम्पोर्टेंस चाहता है उसके बाद, ये नहाने के बाद फ्रेंड्स। और डिनर में मैंने आज बनाना था आलू मटर की सब्ज़ी। यहाँ पे मैंने बॉईल कर लिए थे आलू, और मटर भी मैंने वॉश करके बॉईल कर लिए थे, और झटपट बना दिया था मैंने डिनर। और बन रही थी गरम गरम रोटियाँ, और छाछ में हमेशा बनाती हूँ। तो फ्रेंड्स आज का छोटा सा व्लॉग इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। राधे राधे।